अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। दीनी मालूमात के हफ्तावारी सवाल जवाब के सिलसिले में सवाल नंबर 139 का सही जवाब हाजिर है। सवाल था, सबसे पहले छींक किसे आई? जवाब समाअत फरमाएं। सबसे पहले छींक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को आई और उस वक्त आपकी ज़बान से अल्हम्दुलिल्लाह निकला। यही वो पहला लफ्ज़ है जो इंसान की ज़बान से अदा हुआ। जब आदम अलैहिस्सलाम की ज़बान से ये जुमला अदा हुआ तो अल्लाह ताला ने फरमाया, रहिमका रब्बुका या आदम। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से आदम अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों से मुलाकात की तो आदम अलैहिस्सलाम ने सलाम किया और फरिश्तों ने जवाब दिया, और ये फरिश्तों और इंसान के दरमियान की पहली गुफ्तगू थी। हवाले के लिए देखें तिर्मिज़ी शरीफ हदीस नंबर 3368।